फूलों को हिंदी में क्या कहते हैं वो तो हम जानते ही हैं, पर इनके अंग्रेजी में क्या नाम है आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। इस फूल को गुलाब कहते हैं और अंग्रेजी में इसे हम कहते हैं रोज़। रोज़ बहुत प्रकार के होते हैं, वाइट रोज़, येलो रोज़, पिंक रोज़, अलग अलग प्रकार के बहुत सारे रोज़ होते हैं। कमल, कमल को अंग्रेजी में लोटस कहते हैं, लोटस। यह कोस्ता है। इस फूल को अंग्रेजी में पॉपी कहते हैं, पॉपी। यह फूल गुलबहार है, गुलबहार। गुलबहार को अंग्रेजी में डेजी कहते हैं, डेजी। इस फूल को कहते हैं बटरकप। बटरकप को अंग्रेजी में भी बटरकप के नाम से जाना जाता है। इस फूल को हिंदी में चंपा के नाम से जाना जाता है और इसे अंग्रेजी में मैग्नोलिया कहते हैं, मैग्नोलिया। इस फूल को हिंदी में जिनिया के नाम से जाना जाता है और अंग्रेजी में भी इसे जिनिया ही कहते हैं। इस फूल को हिंदी में आइरिस कहते हैं और अंग्रेजी में भी इसको आइरिस के नाम से ही जाना जाता है। इस फूल को हिंदी में सूरजमुखी का फूल कहते हैं और इसे अंग्रेजी में सनफ्लावर के नाम से जाना जाता है, सनफ्लावर। इस फूल को हिंदी में चमेली कहा जाता है और इसे अंग्रेजी में जस्मीन के नाम से जाना जाता है, जस्मीन। इस फूल को हिंदी में बोगनविला के नाम से जाना जाता है और अंग्रेजी में इसे बोगनविलिया कहते हैं, बोगनविलिया। इस फूल को हिंदी में नलिनी कहते हैं और इसका अंग्रेजी नाम है ट्यूलिप। अंग्रेजी में इसे ट्यूलिप के नाम से जानते हैं। इस फूल को हिंदी में गुलशोषण कहते हैं और इसे अंग्रेजी में पैंसी के नाम से जाना जाता है, पैंसी। इस फूल को हिंदी में कॉस्मोस के नाम से जाना जाता है, कॉस्मोस, और अंग्रेजी में भी इसे कॉस्मोस ही कहते हैं। या इस फूल को हम पोयना कहते हैं, पोयना। इसे अंग्रेजी में वाटर लिली के नाम से जाना जाता है, वाटर लिली। यह है गेंदा, जिसे हम हर पूजा हर त्यौहार में काम में लेते हैं। गेंदा के नाम से जानते हैं और इसे अंग्रेजी में कहते हैं मैरीगोल्ड। इस फूल को कहते हैं डेलिया। डेलिया को अंग्रेजी में भी डेलिया के नाम से जाना जाता है, डेलिया। इस फूल को हिंदी में नरगिस कहते हैं और इसको अंग्रेजी में डिफोडिल के नाम से जाना जाता है, डिफोडिल। इस फूल को हिंदी में सेवंती कहते हैं और कई जगह पर इस फूल को चंद्रमालिका के नाम से भी जाना जाता है और इसका अंग्रेजी नाम है क्रिसैंथेमम, क्रिसैंथेमम। इस फूल को हिंदी में ग्लॉक्शिनिया के नाम से जाना जाता है और अंग्रेजी में भी इसे ग्लॉक्शिनिया ही कहते हैं। इस फूल को हिंदी में मेलो कहते हैं और अंग्रेजी में भी इसे मेलो ही कहा जाता है, मेलो। इस फूल को हिंदी में सदाबहार कहते हैं, सदाबहार, और इसे अंग्रेजी में पेरीविंकल के नाम से जाना जाता है, पेरीविंकल। इस फूल को हिंदी में गुड़हल कहते हैं और कई जगह पर इसे जासवंद के नाम से भी जाना जाता है। इसे अंग्रेजी में हिबिस्कस कहते हैं, हिबिस्कस। इस फूल को मोगरे के नाम से जाना जाता है, मोगरा, और अंग्रेजी में भी इसे मोगरा ही कहते हैं। इस फूल को एस्टर कहते हैं और अंग्रेजी में भी इसे
एस्टर ही कहा जाता है, एस्टर। इस फूल को प्रभात पुष्प के नाम से जाना जाता है, प्रभात पुष्प, और अंग्रेजी में इसे कहते हैं मॉर्निंग ग्लोरी। इस फूल को फ्रेंगी पानी के नाम से जाना जाता है और अंग्रेजी में भी इसे फ्रेंगी पानी ही कहते हैं। इस फूल को हिंदी में कहते हैं ऑर्किड और इसे अंग्रेजी में कहते हैं ऑर्चिड, ऑर्चिड। इस फूल को हिंदी में कनेर कहते हैं और इसे अंग्रेजी में नीरियम कहा जाता है, नीरियम। इस फूल को होली होप कहते हैं और अंग्रेजी में भी इसे होली होप के नाम से ही जाना जाता है, होली होप। दतुरा, दतुरे को अंग्रेजी में दतुरा ही कहते हैं, दतुरा। इस फूल को हिंदी में कुमुदनी कहते हैं, कुमुदनी, और इसे अंग्रेजी में लिली के नाम से जाना जाता है, लिली। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।